हेलो फ्रेंड्स, देखिए हम लोग आए एक एसी सर्विस के लिए। एलजी का एसी है, ठीक है। यहाँ पे हमेशा हम लोगों को 2 महीने में सर्विस करना पड़ता है। यहाँ प्रॉब्लम यह है कि ये है पेट्रोल पंप, हमेशा यहाँ डस्ट उड़ता है। बगल में भट्ठा है जहाँ पे ईंट उट पथाई होता है, चिमनी है, और पीछे भी माटी का रोड है, बहुत धूल वगैरह उड़ता है। यहाँ हमेशा हम लोग को सर्विस करना पड़ता है। और यहाँ पे देखिए पेट्रोल पंप के मालिक हैं, हमारे सर हैं पेट्रोल पंप के जो मालिक हैं। ये हम ही लोग का इंतजार करते हैं। वो 2 महीना में आए या हम लोग 2.5 महीना में, लेकिन हमेशा 2 महीना में सर्विस करना पड़ता है। और हमेशा हम लोग आके अच्छे से सर्विस करके जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत दिक्कत होता है, धूल मिट्टी वगैरह बहुत ज्यादा रहता है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। अभी हम लोग इसको सर्विस भी करेंगे।